तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज के हम ब्लॉग में हमारी तरफ बहुत ज़्यादा बारिश हुआ है और अभी बारिश हो रहा है, आप लोग देख ही रहे हैं। दोस्तों, आज हम जाएंगे अपने खेत। दोस्तों देखिए, चारों तरफ खेत में पानी भरा हुआ है। इतनी पानी लग गया है। तो हम जाकर अभी देखते हैं हमारे खेत में काफ़ी पानी होगा और बारिश ठीक है। तो कैसा लगा लाइक करिए।